हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। इंस्टाग्राम रील से रिलेटेड एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। एक प्रॉब्लम नहीं, उसको दो प्रॉब्लम बोल सकते हैं। पहला प्रॉब्लम क्या है कि जब आप लोग अपना रील्स ओपन करते हो तो रील्स का जो साउंड है वो नहीं चलता है। सॉन्ग हो या फिर म्यूजिक वगैरह कुछ भी हो उस पर वो नहीं चलता है, साउंड ही नहीं आता बिल्कुल। दूसरा प्रॉब्लम क्या है, जब आप लोग रील देखते हो उसमें क्या है कि दो रील का साउंड आता है एक रील से, बैकग्राउंड में एक और रील चलने लगता है, लेकिन हम लोग को पता नहीं चलता कि वहाँ पर रील रन कर रहा है, लेकिन बैकग्राउंड में जो है हमारा रील चलने लगता है। सो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है एंड इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। प्रॉब्लम इसलिए आ रहा है, जब इंस्टाग्राम का कुछ ग्लिच वगैरह आ जाता है तो इस तरीके का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको बस दो स्टेप करना है और कुछ नहीं करना, बस ईजी स्टेप है, आपको उसको करना है। उसके बाद आपका ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आना है इंस्टाग्राम पर। आप लोग ध्यान से देखिएगा, इंस्टाग्राम पे आने के बाद आपको इंस्टाग्राम पर क्लिक करके रखना है। देन आपको आई बटन या फिर ऐप इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। या आप लोग सेटिंग से भी जा सकते हो। आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको ऐप मैनेजमेंट सर्च कर लेना है। ऐप मैनेजमेंट सर्च करने के बाद आपको ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ से इंस्टाग्राम ढूंढ लेना है। देख सकते हो यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम सर्च कर लेता हूँ। देख सकते हो डायरेक्ट इस पेज पे आप लोग आ जाओगे। अब क्या करना है, यहाँ पे स्टोरेज यूजेज का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लियर डेटा एंड क्लियर कैच कर देंगे। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखना हो कि अगर आपका इंस्टाग्राम का पासवर्ड नहीं पता है तो आप लोग फिर फंस जाओगे। फिर आपको इंस्टाग्राम में लॉगिन होना पड़ेगा, तो आप लोग उस समय लॉगिन नहीं हो पाओगे। अगर आपको पासवर्ड जानना है कि हमारे इंस्टाग्राम का पासवर्ड क्या है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन वाली वीडियो को जरूर देखिएगा। अब यहाँ से बैक चलना है। बैक चलने के बाद आपको क्या करना है, डाटा यूजेज का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। बैकग्राउंड डाटा का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर इसको थोड़ी देर के लिए ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद आपको क्या करना है कि इसको फिर से ऑन कर देंगे। इतना करने के बाद यहाँ से बैक हो जाना है। देन आपको क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद इंस्टाग्राम सर्च करना है। देन अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। जैसे आप लोग इतना करोगे आपका ये जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करना।